الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر أن لا يعلم حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم گیارہواں پارہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 97 اور 98 منافقین کا ذکر چل رہا ہے غزوہ تبوک سے واپسی پر منافقین کے پردے فاش کیے اللہ تعالیٰ نے یہ واپسی پر آیتیں نازل ہوئی تھی آج کی جو آیات ہیں ان کا ترجمہ ہے الاعراب اشد کفرا ونفاقا یہ جو دیہاتی منافق ہیں یہ کفر میں اور نفاق میں زیادہ سخت ہیں واجدر ولا يعلم حدود ما انزل الله على رسوله اور دوسرے لوگوں کی بنسبت یہ اسی بات کے زیادہ لائق ہیں کہ یہ اس دین کے احکامات سے نواقف ہوں جو دین اللہ نے اپنے رسول پر نازل کیا ہے. یہ لوگ دوسرے یعنی شہری لوگوں کی بنسبت اس بات کے زیادہ لائق ہیں, اس بات کے زیادہ مستحق ہیں کہ اس دین کے احکام سے ناواقف ہوں جو دین اللہ نے اپنے رسول پر نازل کیا ہے. اس دین کے احکام سے ناواقفیت ہونے میں گویا یہ اسی کے مستحق ہے. تفسیر میں عرض کروں گا, واللہ علیم حکیم, اللہ تعالیٰ علم کا بھی مالک ہے اور حکمت کا بھی مالک ہے. وَمِنَ الْعَرَابِ مَنْ يَتَّخِذُ مَا يُنفِقُ مَغْرَمًا انہی دیہاتیوں میں سے جو منافق ہیں, انہی دیہاتیوں میں سے وہ لوگ بھی ہیں جو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کو تاوان سمجھتے ہیں. وَيَتَرَبَّصُ بِكُمُ الدَّوَائِرُ اور اے مسلمانوں تمہارے بارے میں کسی مصیبت کے چکر پڑنے کے انتظار میں, کوئی مصیبت کا چکر, کوئی بحران, کوئی حادثہ, اس کے انتظار میں رہتے ہیں. واللہ سمیع علیم, اللہ تعالیٰ بہت سننے والا, ہر ہر بات ان کی علیم اور ان کی چھپی اعلانیہ ساری باتوں کو جاننے والا ہے. وَمِنَ الْعَرَابِ مَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ دیہاتیوں میں سے وہ لوگ بھی ہیں, سارے دیہاتی ایسے نہیں ہیں, ان دیہاتیوں میں سے وہ لوگ بھی ہیں جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان لائے, پکے مومن ہیں. وَيَتَّخِذُ مَا يُنفِقُ قُرَبَاتٍ عِنْدَ اللَّهِ وَصَلَوَاتِ الرَّسُولِ اور اللہ کے راستے میں جو خرچ کرتے ہیں اس کو اللہ کے پاس قربت کا ذریعہ سمجھتے ہیں, تقرب کا ذریعہ, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں لینے کا ذریعہ سمجھتے ہیں. الا, یہ اللہ کی رحمت جوش میں آ گئی, الا ہاں ہاں انہا قربۃ لہم, یقین رکھو کہ انہوں نے جو خرچ کیا وہ ضرور اللہ کے ہاں ان کے لیے قربت کا ذریعہ.
जो ईमान वाले पक्के सच्चे मोमिन हैं वो सवाब की नीयत से अल्लाह के रास्ते में इसलिए खर्च करते हैं कि अल्लाह का कुर्ब नसीब हो। तो हाँ हाँ, ये बात यकीनी है कि उनको ज़रूर अल्लाह का कुर्ब नसीब होगा। सयुदखिलहुमुल्लाहु फी रहमती, ज़रूर अल्लाह ताला उनको अपनी रहमत में ढाल देगा। ये और ताकीद है और वादा है। और दलील इन्नल्लाहा गफूरुर रहीम, ये बात यकीन रखो कि अल्लाह बहुत बख्शने वाला और बहुत मेहरबान है। थोड़ा सा भी अमल करोगे ना, सच्ची वफादारी हो, मुनाफ़त न हो, तो बहुत बख्शने वाला। और अपनी तरफ से कोई काम को करते हुए अब गिरते पड़ते, गलतियां भी होती रहती हैं, फरमाया कोई बात नहीं, बख्श देंगे हम। जज्बा, नीयत, रुख ठीक है, जब सिराते मुस्तकीम पर हैं तो मासूम नहीं है, गलतियाँ होंगी तो माफ़ करेंगे। पहली आयत में फरमाया कि ये देहाती जो लोग हैं, मुनाफिक हैं, मुनाफिकीन में जो एक किस्म देहातियों की थी, तो उनके बारे में फरमाया कि ये कुफर और निफाक में ज़्यादा सख्त है। कुफर में भी ज़्यादा शिद्दत है और निफाक में भी ज़्यादा सख्त है शहरी लोगों की बनिस्बत। और अगली बात ये फरमाई कि अल्लाह के दीन के अहकाम से नावाकिफ होने में दूसरों के लोगों के बनिस्बत ये इसके ज़्यादा मुस्तहिक काबिल हैं कि अल्लाह के दीन के अहकाम से नावाकिफ हों। क्यों? इसलिए कि इनका माहौल ही नहीं है दीन सीखने का, इनके पास माहौल ही नहीं है दिलों को नरम करने का, इल्म व हिकमत की मजलिसें नहीं, उलमा के साथ उठना बैठना नहीं, उलमा की गुफ्तगू सुनने का मौका नहीं। देहात की एक ज़िंदगी है, शहरों में तो जो भी उलमा से मिलेंगे, बैठेंगे, सीखेंगे, समझेंगे, तो उनको इल्म और अहकाम आएंगे, अहकाम का इल्म होगा, ज़ाहिर है इल्म सीखने से आता है। हर चीज़ की एक दुकान होती है, हर चीज़ की एक मंडी होती है, हर चीज़ के मिलने की एक जगह होती है, हर धात की एक कान है। ये अल्लाह ताला का दुनिया का बनाया हुआ निज़ाम है। इसी तरह इल्म भी इल्म की मजलूसों से आता है, इल्म वालों से आएगा इल्म, गैर उलमा से इल्म नहीं आएगा। और ना ये कि खुद ब खुद आ जाएगा, बस कलमा पढ़ लिया तो बस इल्म भी आ जाए, कैसे होगा? बाकी चीज़ें नहीं आती हैं बग़ैर मेहनत के। दुनिया का कोई काम, किसी चीज़ में तरक्की नहीं होती, तो इल्म बग़ैर सीखने के उसके लिए ना वक्त भी ना निकाले आदमी, उसके लिए आदमी ऐसे जगह, ऐसे मौक़े जहाँ इल्म मिलता है वहाँ ना जाए आदमी, उससे बेनियाज रहे तो कैसे इल्म आएगा? तो मुमकिन नहीं है। अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम का सिलसिला क्यों अल्लाह ने शुरू किया? डायरेक्ट सबको इल्म दे देते, सीने में उतार देते, क्या मुश्किल था अल्लाह? दुनिया का निज़ाम बनाया, दावत दी, अब सीखो इल्म, अल्लाह के नबी की सोहबत में रहो, सोहबत से सहाबी बन गए। तो अब देहात में क्या है? जानवरों के साथ हैं, मवेशियों के साथ हैं, खेती बाड़ी में हैं, जंगल में हैं, सुबह शाम उनकी मसरूफियात, इसी में वक्त कट जाता है, मौके ही नहीं मिल रहे। इसलिए फरमाया कि ये अल्लाह के दीन के अहकाम से नावाकिफ होने में दूसरों पर लोगों के बनिस्बत ज़्यादा मुस्तहिक हैं इस बात के, इसलिए कि इन्होंने अपने आप को ऐसी जगह रखा है जहाँ ये माहौल ही नहीं है, तो ज़्यादा इसके मुस्तहिक होंगे, ज़्यादा इस काबिल होंगे कि वो दीन से दूर हों, दीन के अहकाम से नावाकिफ हों। नबी हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है, सुन्न अबू दाऊद की रवायत है, सही सनद के साथ है, फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मन सकन अलबादियत जफ़ा वमन इत्तबा सईद गफल वमन अता सुल्तान उफ्तुतिम। फरमाया कि जो शख्स देहात में रहेगा ना, गंवार बन जाएगा। यानी इसके अल्फाज, यानी हम तो सारे ही देहाती हैं पीछे से, लेकिन देहात की सुकूनत, देहात को मुस्तकिल
यानी कोई अगर रहेगा तो ये उस देहात की खसूसियत है। गंवारपन यही कि दीन से, आदाब से, अखलाक से, तहजीब से, इन चीज़ों से दूर हो जाता है आदमी, से वो जड़ सा होता है। तो मन सकन अलबात यह था फ़कत, ये वहाँ की खसूसियत है। आगे दो टुकड़े अलग हैं, वो तो ये कि जो शिकारी बन जाए वो एक बेकार और गाफिल इंसान बन जाएगा, जिसको इसकी लत पड़ गई, इसका शौक लग गया शिकार खेलने का, तो फिर गाफिल ही होगा। ज़ाहिर वो सुबह से शाम तक शिकार के पीछे फिरता रहेगा जंगलों में, दरियाओं में। और जो बादशाहों के साथ आना जाना रखेगा तो फितरे में पड़ेगा, बादशाहों के साथ के पास आना जाना ये बड़ा ख़तरनाक है, और मैं वो फितने में पड़ जाए। तो ये जो है कि ये लोग ज़्यादा इस काबिल हैं कि वो अल्लाह के भेजे हुए दीन के अहकाम से नावाकिफ हों। तो मैं बार बार अर्ज़ करता रहता हूँ कि ये कुरान करीम अल्लाह का कलाम है, और ये यानी यूँ समझे कि जैसे यकीनी फार्मूले होते हैं किसी चीज़ के, वो हैं, ये कोई वाज़ और नसीहत किसी इंसान का कलाम नहीं है, या कोई उस ज़माने की कहानी नहीं सुनाई जा रही है। एक किरदार बयान किया जा रहा है, उसकी सिफात बयान की जा रही है, और क़यामत तक के रख दिया है ताकि बाद में आने वाले इसको पढ़ें, इसको सुने, तो अच्छे किरदार को देखें उसको अपनाएं, बुरे किरदार और सिफात को देखें तो उससे पनाह मांगें, उससे बचें। वरना मुनाफिकीन के किस्से हमें सुनाने की क्या ज़रूरत है। ये तो एक तो ये बता दिया अल्लाह ताला ने कि जो लोग अपने आप को अगर ऐसे माहौल में रखना रखते हैं कि दीनी माहौल नहीं है, उनको इल्म सीखने के मौके नहीं हैं, तो वो फिर दीन से जाहिल ही रहेंगे और अल्लाह को सख्त नापसंद है ये बात। पहले अपने आप को माहौल में लाना चाहिए, ये हमारे ज़िम्मे में है। और उसके बाद फरमाया दूसरी आयत में कि इन्हीं मुनाफिकीन एक तो इनकी बुरी हालत क्या बयान फरमाई, दीन के अहकाम से नावाकिफ, जहालत, उसी की वजह से सख्त दिली भी है, अशद्द कुफ्र व निफाका, सख्त दिली है, शिद्दत है, बात मानने का जज्बा ही नहीं है, सीधी बात भी नहीं सुनेंगे। तो ये जो कुफर में, निफाक में दिल की सख्ती है, जो गंवारपन है, अखलाक जो बुरे हैं, हैवानों जैसे अखलाक, जैसे मैंने अर्ज़ किया ना सोहबत की बात है, तो चूँकि जिन चीज़ों के साथ उठना बैठना है तो वही अखलाक, वही चीज़ें इंसान की तबीयत में आती हैं। फरमाया कि अत्तब उसारेकुम, इंसानी तबीयत के अंदर, लफ्ज़ी माना तो ये कि इंसानी तबीयत चोर है, तो मकसद यह है कि इंसानी तबीयत ये दूसरे के अखलाक आदात को जज्ब करती है, ख़ुद इंसान को भी नहीं पता होता कि मैं किसी की कोई चीज़ जज्ब कर रहा हूँ, ये तबीयत में है। तो लिहाजा जिस माहौल में रहेंगे, चुनाचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऊँट के साथ मशगूलियत रखने वाले, ऊँट पालना, ऊँट, और मैं उनके दिल भी सख्त होते हैं, उनके दिलों में कीना होता है, क्योंकि ऊँट की खसूसियत सिफत है ये। घोड़े वाले पर मैं वो मगरूर होते हैं, चूँकि घोड़े के अंदर एक ना फ़ख्र सा है, उसमें वो एक नखरा है। और ये बैलों के साथ जो लगे रहते हैं पर मैं सख्त दिल लोग होते हैं, बैल जिस तरह से, और बकरी भेड़ के साथ जो मशगूलियत रखते हैं, फरमाते हैं, फरमाए वो तवाज़ो होती है तबीयत में, आजिज़, क्योंकि बकरी आजिज़ जानवर है, इसलिए पसंद भी फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में भी बकरी होती थी, बकरी आती जाती थी, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का वो गुदा हुआ आटा भी खा जाती थी बाज़ों का। तो देखें जानवरों के जो खसूसियात हैं वो मुंतकिल हो जाती हैं इंसान में, तो एक इंसान दूसरे इंसान के साथ उठे बैठे तो क्यों फ़ायदा या नुकसान जो भी हो, वैसे अखलाक, वैसी आदात, वैसे एहसासात और जज्बात मुंतकिल होंगे। ये तो नबातात में भी है, कहते हैं कि खरबूजा खरबूजे को देखकर रंग पकड़ता, ये हकीकत है, कहते हैं कच्चा खरबूजा पक्के खरबूजों के दरमियान में रख दो वो भी पक जाएगा, इसी से मिसाल है, खरबूजा खरबूजे को देखकर रंग पकड़ता है,
एक हिकमत का कौल है, यानी आप एक दूसरे को देख कर लोग बाज़ औक़ात वो रंग पकड़ते हैं। और तो यहाँ इस बात की इशारतन ताकीद फरमाई जा रही है कि अगर दिलों की सख्ती से बचना है, गंवारपन से बचना है, अच्छे अखलाक पैदा करने हैं, तो फिर ऐसी सोहबत, ऐसा माहौल इख्तियार करें, वरना वही अशद्दु कुफ्र व निफाक। इसलिए हमारे बुजुर्ग फरमाते हैं घरों का माहौल ठीक करें, घरों का माहौल, दोस्त ऐसे ही चुने, ऐसे ही लोगों से गपशप उठना बैठना रखें जो दीनी मिजाज के हों, आपके दीन की हिफाजत होगी इस दौर में ख़ास तौर। जमात में निकलते हैं लोग, अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ भी जमात रही हुई है, तीन दिन में एक तब्दीली आ जाती है, बिल्कुल नमाज नहीं पढ़ता था एक आदमी, ऐसे गंवार गुमराह था, से रोज़ा लगाया माशाल्लाह, तकबीरवाला का पाबंद हो, ये क्या है? नेक लोगों की सोहबत और खालिस दीनी माहौल, सारी चीज़ों से कट कर मस्जिद में आ गया, ख़ुद भी बोल रहा है अल्लाह की बात, दूसरों से भी यही सुन रहा है, सुबह शाम एक तस्करा, तीन दिन में तबीयत बदल गई। फिर बुज़ुर्गों ने अपने तजर्बे से और हिकमत से उसकी मुद्दतें भी रखी हैं, तीन दिन है, चालीस दिन है, चार महीने हैं, सात महीने, सब में फवायद है, नज़र आ रहे हैं पूरी दुनिया में। तो सोहबत ऐसी चीज़ है, माहौल ऐसा चीज़ है जो यहाँ कुरान की इस आयत में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो मुनाफिक देहाती जो लोग हैं कुफर और निफाक में ज़्यादा सख्त हैं और दूसरे लोगों की बनस्बत ज़्यादा इस बात के लायक है कि अल्लाह के उतारे हुए दीन के अहकाम से नावाकिफ़ रहे हैं। क्यों? कि उन्होंने अपना माहौल देहात वाला ही रखा, जानवरों के साथ उठना बैठना, खेती बाड़ी में मशगूल रहना, जंगलों में फिरना और अहले इल्म से मिलना नहीं, उठना नहीं, कलमा पढ़ लिया बराए नाम, जैसे मैंने अर्ज़ किया था ना कि चूँकि अब तो सल्तनत कायम हो गई थी तो इसके सिवा कोई और दुनियावी मफाद नहीं था कि चलो कलमा पढ़ लो, हम भी मुसलमान हैं, दिल में तो था नहीं ईमान। ये जो मदीना तैयबा से ज़रा फासले पर कुछ कबाइल थे जैसे जिनको बनु गतफान हो गए और बनु असद हो गए और बड़े जमजू किस्म के कबाइल थे ये, तो ज़्यादातर ये उनके सहाबा इकराम का तसव्वुर नहीं है कि उनके बारे में, वो लोग थे जो बस ऐसे ही देखा देखी में एक रौ चल गई, हवा चल गई, एक दबाव आ गया तो उसमें कलमा पढ़ने के सिवा कोई और रास्ता नहीं है, बस ऐसे बराए नाम कलमा पढ़ लिया। लेकिन बराए नाम कलमा भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबूल फरमाया, जानते हुए भी मुशरिकीन ने मक्का फतह मक्का के दिन जो कलमा पढ़ा, बहुत सारे ने तो पढ़ा ही नहीं, पढ़ा तो आपने उसको कबूल किया, इसलिए कि ये भी पहला कदम होता है। बेशक निफाक से ही कोई कलमा पढ़े लेकिन जब वो सोहबत में आएगा, माहौल में आएगा तो असर करेगा उसको। तो इन लोगों ने, जालिमों ने कलमा पढ़ने के बाद अपने आप को बेनियाज रखा, मुस्तगनी रखा, उस माहौल से दूर रखा जिस माहौल में इनकी तरबियत होती, इनके अखलाक ठीक होते, इनका ईमान पुख्ता होता। इसकी मजम्मत अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये ज़्यादा इसके मुस्तहिक हैं कि ये अल्लाह के उतारे हुए दीन के अहकाम से नावाकिफ हों, इसलिए कि इन्होंने देहातों को पक्का कर दिया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम की सोहबत से दूर रहे। दूसरी किस्म जो मुनाफिकीन, इनकी ये भी जातियों में कि जो अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं उसको तो आवान समझते हैं, ज़्यादा जब दिल में ईमान नहीं होगा, सवाब का यकीन ही नहीं है, सवाब तो जब हो कोई सोचे कि उसके दिल में ईमान हो कि मैं जो खर्च कर रहा हूँ अल्लाह की रज़ा के लिए कर रहा हूँ, अल्लाह ताला मुझे इस पर अजर अता फरमाएंगे, जब ये यकीन ही नहीं है तो क्या होगा, तावान ही समझेगा आदमी, भाई मजबूरन दिखावे के लिए, सोसाइटी में बाइज्जत रहने के लिए। मुसलमानों का जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया था कि वहाँ तो इस्लाम का इतना गलबा था कि इस्लामी अलामात के अंदर ही इज्जत समझी जाती थी, अगर कोई नमाज नहीं पढ़ेगा तो सबसे ज़्यादा मायूब और मुआशरे में गिरा हुआ समझा जाएगा, तो वो नमाज या कलमा बाद का दिफाक से भी होती थी कि इज्जत ही इसी रास्ते में थी। वहाँ तो ये तसव्वुर भी नहीं था ना, मदीना तैयबा में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब हुकूमत कायम हो गई कि कोई ऐसा हो जो दीन के अहकाम पर अमल ना करे, मुमकिन ही नहीं था। तो अब वो जब खर्च का कोई ऐसा मौका आता है जहाँ मुसलमान खर्च कर रहे हैं, जैसे जिहाद के लिए रसूलुल्लाह ने तरगीब दी तो जैसे
सहाबाए कराम खर्च कर रहे हैं तो उसमें ये भी शामिल हो जाते थे। ज़कात के वसूल करने का उस वक़्त हुकूमत वसूल करती थी तो ये भी कुछ दे देते थे, लेकिन चूँकि दिल में ईमान नहीं था तो मैं वो इसको तामान समझते हैं। अल्लाह के रास्ते में जो खर्च करते हैं तावान समझते हैं, और फिर इस बात के इंतज़ार में हैं कि मुसलमानों के ऊपर कोई मुसीबत का चक्कर आ पड़े। जब दुश्मन मायूस हो जाता है ना, तो ये उसकी कोई भी जब मायूस हो जाती है तो ये उसकी आखिरी हालत होती है। जैसे आज हम शिकस्त खुर्दा है ना मुसलमान, ये नफ्सियात है, तो हम भी इंतज़ार में कि कोई मौजज़ा हो जाए, एकदम इस्लाम गालिब आ जाए और दुनिया में फिर वही बात हो जैसे पहले थी। ये मायूस शिकस्त खुर्दा ज़हनियत का असर होता है। मुनाफिकीन के बारे में बताया कि वो जो कुछ खर्च करते हैं अल्लाह के रास्ते में उसको समझते हैं तावान, और तुम्हारे बारे में बस ये ख्वाहिशें रखते हैं कि कोई मुसीबत का चक्कर इन पर आकर पड़े, एकदम से ये बना बनाया सिस्टम ख़त्म हो और हमें अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी गुजारने का मौका मिल जाए, यानी हम फिर उसी तरह हो जाए। यह फरमाया अल्लाह ताला ने वअलैहिम दायरतुस्सौ, मुसीबत का चक्कर तो इन पर पड़ चुका है, इसलिए कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्ती मौजूद होते हुए भी ईमान से महरूम रहा, इससे बड़ी मुसीबत का चक्कर और क्या होगा। ये मुनाफिक है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो रहमतुल आलमीन है, आप से ये महरूम हो गए, आप पर ईमान नहीं लाए तो मुसीबत का चक्कर तो इनके ऊपर है। तीसरी आयत में फरमाया कि कोई ये ना समझे ना कि भाई सारे देहाती ऐसे एक जैसे, तो देहातियों में ऐसे भी हैं जो मुखलिस मोमिन हैं। देहातियों में वो लोग भी हैं जो अल्लाह और उसके रसूल पर और आखरत पर दिल की गहराइयों से सच्चाई से ईमान रखते हैं, और जो अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं उस खर्च करने में उनका जज्बा और उनकी नीयत ये होती है कि इससे हमें अल्लाह का क़ुर्ब नसीब होगा, यानी अल्लाह के करीब होंगे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं मिलेंगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ देते थे, अब भी यही मसला है ना कि अगर कोई अल्लाह के रास्ते में खर्च करे या मसलन कोई किसी को दे, कोई ज़रूरतमंद है तो दूसरा आदमी उसकी मदद करता है उसकी इज्जत नफ्स रखते हुए, तो जिसको दिया जाता है उसको दुआ देनी चाहिए। और रसूलुल्लाह सल्लम अपनी ज़ात के लिए तो नहीं लेते थे, तरगीब दी अल्लाह के रास्ते में जो ज़रूरत है उसके लिए, तो जो जो देते आकर उसमें जमा करवाते थे तो आप दुआ देते थे। इससे हमारे बुज़ुर्ग बहुत दुआएँ देते हैं, कोई मदरसे में खर्च करे, कोई मस्जिद में लगाए, तन्हाई में भी अकेले में भी ये तरबियत है कि खर्च करने वालों के लिए दुआएं करते रहा करें, कि जान माल इज्जत आबरू रिज़्क हर एक ज़रूरत और चीज़ के लिए दुआएं, चुनाचे दुआएं होती हैं। तो फरमाया कि ये इस नीयत से खर्च करते हैं जिनका ईमान है कि भाई अल्लाह का कुर्ब नसीब होगा, अल्लाह के करीब हो जाएंगे, अल्लाह ताला हमें करीब करेंगे, अल्लाह की नज़दीकी अल्लाह की खुसूसियत हासिल होगी। जैसे दुनिया में कहते हैं ना फ़लाँ आदमी फ़लाँ लीडर साहब का या फ़लाँ सदर साहब का या फ़लाँ साहब का बड़ा ही करीब है, ये करीब यही है ना ताल्लुक पैदा होना, तो अल्लाह का ताल्लुक बनता है। जैसे जिस्मानी इबादत है ना, इसको हम समझते हैं कि इससे अल्लाह का ताल्लुक बनता है कि जिक्र किया, तलावत की, नमाज़ पढ़ी, नफल पढ़ी, इसी तरह बिल्कुल इसी तरह माल खर्च करने से अल्लाह का क़ुर्ब नसीब होता है और बहुत ज़बरदस्त, बल्कि ज़्यादा होता है अगर वो ठिकाने पर लगे, माल सही ज़रूरत की जगह पर खर्च हो तो अल्लाह बहुत करीब कर देते हैं, अपना खुसूसी ताल्लुक से नवाजते हैं अल्लाह ताला। तो बड़ी जोश से फरमाया अला इन्नहा क़ुर्बतुन लहुम, इस नीयत से ये ईमान वाले खर्च कर रहे हैं तो हाँ हाँ ज़रूर इनके लिए यकीन रखो कि ये माल का उनको अल्लाह के रास्ते में माल खर्च करना ज़रूर अल्लाह के यहाँ क़ुर्बत है, यानी अल्लाह के तकर्रुब का ज़रिया है। अल्लाह ताला गवाही दे रहे हैं सदके के कबूल होने की, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने जो ईमान सवाब की यकीन के साथ जो खर्च करेगा ये वादा है, उसमें कोई और मिलावट ना हो, कोई दिखावा ना हो, कोई एहसान मंदी ना हो, कोई चीज़ ना हो, खालिस अल्लाह के, ये सब के लिए क़यामत तक अला इन्नहा क़ुर्बतुन लहुम,
जो भी ईमान वाले खर्च करते हैं सवाब की नीयत से, ये उनके लिए अल्लाह के करीब होने की का ज़रिया है, अल्लाह का ताल्लुक पैदा करने का ये बहुत बड़ा ज़रिया है। और फिर मज़ीद फरमाया सयुदखिलहुमुल्लाहु फी रहमती, ज़रूर अल्लाह ताला उनको अपनी रहमत में दाखिल करके रहेगा। और फिर फरमाया वल्लाहु इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, कि ऐसे लोगों की गलती कोताही हुई है वो भी माफ़ है, जो मुखलिस मोमिन है, सही रास्ते पर है, सही रुख पर है, तो ज़ाहिर है गलतियाँ कोताहियाँ तो चलती रहती हैं साथ, फरमाया सब माफ़। और अल्लाह ताला बहुत मेहरबान है, उनको रहमत से नवाजेंगे। अल्लाह ताला हम सबको ईमान खालिस अता फरमाए, अल्लाह ताला हम सबको निफाक की सारी बुराइयों और बीमारियों से नजात अता फरमाए और हिफाजत फरमाए। आखिर www.darsequran.com